हेलो गाइस, वेलकम टू अनदर न्यू वीडियो। इस वीडियो में हम लोग गेमिंग पीसी बिल्ड करने जा रहे हैं, वो भी सिर्फ 20K के अंदर। तो चलिए शुरू करते हैं गाइस। सबसे पहले बात होती है प्रोसेसर की। प्रोसेसर जो हम लोग यूज़ करने वाले हैं वो है i5 2400 i5 का सेकंड जनरेशन जो है प्रोसेसर। और उसके साथ हम लोग 6 GB रैम यूज़ करेंगे और 500 वाट्स की पावर सप्लाई हम लोग यूज़ करने जा रहे हैं। अब जो ये जो पूरा सेटअप है 500 वॉट की पावर सप्लाई, 6 GB रैम और i5 2400 के साथ ये आपको पूरा का पूरा CPU तैयार मिलेगा। अगर यहाँ पे आप कराची में हैं या पंजाब में भी हैं तो आपको ये 12,000 से 9,000 12,000 के बीच में ये आपको पड़ेगा। अगर आप पंजाब में तो ये 12,000 तक जा सकता है, क्योंकि मैं कराची में रहता हूँ और ये नास प्लाजा या यूनी सेंटर के अंदर ये 10,000 9,000 तक का मिल जाता है। तो आपको ये सब ले लेना है। अगर आपको 4 GB रैम भी इसके साथ मिलती है तो आप उसको बाद में तो अपग्रेड कर ही सकते हैं। अगर आपका बजट थोड़ा कम है तो आप रैम के मामले में आगे पीछे कर सकते हैं। उसके अलावा बात आती है GPU की। जो ग्राफिक कार्ड हम लोग यूज़ करेंगे वो होगा NVIDIA GeForce GT 730 या GT 710। दोनों ग्राफिक कार्ड बहुत अच्छे हैं और दोनों में FPS का तो बहुत फ़र्क आता है। तकरीबन 10 से 20 FPS का फ़र्क आ जाता है नॉर्मली। वैसे एवरेज अगर देखा जाए तो 5 FPS का फ़र्क आता है और मैक्सिमम 20 FPS का फ़र्क आ जाता है दोनों ग्राफिक कार्ड के बीच में। जो ज़्यादा महंगा और ज़्यादा अच्छा ग्राफिक कार्ड है वो है GT 730। उसके अलावा जो लो बजट ग्राफिक कार्ड है वो है GT 710। GT 710 भी बहुत अच्छा ग्राफिक कार्ड है, वो भी डायरेक्ट 11 सपोर्ट करता है। GDDR 5 मेमोरी है और 2 GB में भी आता है इसका मॉडल और 1 GB में भी आता है। तो दोनों ग्राफिक कार्ड का मॉडल तो आप कोई सा भी चूज़ कर सकते हैं। मैं तो यही रिकमेंड करूँगा आप 1 GB वाला चूज़ करें, क्योंकि आप बजट गेमिंग पीसी बना रहे हैं। तो ये सब ये जो ग्राफिक कार्ड है ये आपको अगर आप GT 730 लेते हैं तो आपको ये 7,000 से कम का ही मिलेगा पाकिस्तान के अंदर, कहीं से भी आप ले लें तो। और जो GT 710 है वो आपको 6 से 5,000 के बीच में आराम से मिल जाएगा। बहुत बार तो ऐसा भी देखा गया है कि 5,000 से कम का मिल रहा है, लेकिन वो यूज़ में होता है। और यूज़ में अगर आपको लेना है तो ये सब ग्राफिक कार्ड आपको 4,000 तक का भी मिल सकता है। और यही सब था इस गेमिंग पीसी में। और अब बात करते हैं कि FPS इसमें कितना आएगा। GTA 5 और 720p हाई सेटिंग के अंदर आप आराम से 40-50 FPS दे सकते हैं। वॉच डॉग 1 के अंदर आप मीडियम सेटिंग 720p के अंदर आपका 60 FPS आ सकता है। और उसके अलावा आप इसमें अच्छी अभी जो नई गेम्स आ रही हैं जैसे कि PUBG PC हो गई, वो भी आप इसमें चला सकते हैं लो सेटिंग के अंदर। और उसके अलावा Fortnite वगैरह जैसी गेम्स भी आप चला सकते हैं, लेकिन इसके अंदर आप लाइव स्ट्रीमिंग नहीं कर सकते। लाइव स्ट्रीमिंग करेंगे तो ये आपका लैग करेगा। अगर आप कोई हैवी गेम चला रहे हैं PUBG PC वगैरह अगर आप चला रहे हैं तो ये लैग करेगा। तो आज की वीडियो के लिए इतना ही। अगर ऐसी ही नई वीडियोस के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन दबाना मत भूलें मेरी लेटेस्ट वीडियोस को देखने के लिए।